मित्रों, आज चाचा की लड़की शहर के बहुत बड़े कंपनी में इंटरव्यू देने जा रही होती है। तभी मेरी माँ चाचा के लड़की को पकड़कर उनकी चुनरी को कैंची से काटने लगती है और यह सब देखकर चाचा के लड़की को बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है, क्योंकि चाचा की लड़की इंटरव्यू के लिए पहले से ही लेट हो चुकी है। तब चाचा की लड़की मेरी माँ से कहती है, ताई ये तुमने क्या कर दिया, अब मैं इंटरव्यू कैसे देने जाऊँ। तभी मेरी माँ चाचा की लड़की से बोलती है, बेटी तुझे पता नहीं है, तू इस शहर के सबसे बड़े कंपनी में इंटरव्यू देने जा रही हो। वहाँ पर ऐसे कपड़े पहन के कोई नहीं जाता। अगर तू ऐसे कपड़े पहन कर जाएगी तो तुमको सारे लोग मजाक उड़ाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मैं श्राप देती हूँ, तेरी माँ मर जाएगी। अगर तू अपनी माँ को बचाना चाहता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में जय माता जी लिख दें। तो लास्ट में माँ जी ने कितना मस्त ड्रेस बना देती है।